वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, देखें किस कदर स्पीड्स के साथ खौफनाक स्पीड और खौफनाक आवाज़ें, बड़ी ही खौफनाक आवाज़ें अंडरपास के अंदर ट्रैफिक की हैं। ये सूफी बरकत अली अंडरपास है फैसलाबाद का, और अंडरपास के अंदर आके तो लोगों को पता नहीं क्या हो जाता है। इस कदर स्पीड के साथ देखें ये रक्षा कितनी स्पीड के साथ लोड भी किया हुआ है, और फिर भी, और कारें और मोटरसाइकिलें, बाइक वाले वो इतनी ज़्यादा स्पीड। ये मेरे ख्याल में दुनिया का फास्टेस्ट जो होगा अंडरपास, जिसमें सबसे ज़्यादा स्पीड है गाड़ी। तो इतनी खौफनाक आवाज़ें। इस रक्षे वाले ने तो सबसे जल्दी पहुंचना है। लोडर को देखें, रोड गाड़ियां भी नहीं मान। ये चिंची वाले तो बेमिसाल है।